टॉयलेट्स के फ्लश में आपने एक छोटा और एक बड़ा बटन जरूर देखा होगा, पर सवाल है कि फ्लश में 2 बटन क्यों होते हैं और ये साइज में डिफरेंट क्यों होते हैं। आइए जानते हैं। दरअसल मॉडर्न टॉयलेट और इंग्लिश टॉयलेट में 2 तरह के लीवर्स या बटन दिए होते हैं और दोनों बटन एक ही एग्जिट वाल्व से जुड़े होते हैं। ऐसे में बड़े बटन को प्रेस करने से करीब 6 लीटर तक पानी निकलता है और वहीं छोटे बटन को दबाने से करीब 3 से 4 लीटर तक पानी निकलता है। इसलिए लोगों को सुविधा के लिए और पानी के इस्तेमाल को देखते हुए फ्लश में 2 बटन दिए जाते हैं। ड्यूअल फ्लश सिस्टम का इस्तेमाल करने से पूरे साल में करीब 20,000 लीटर पानी की बचत हो सकती है। हालांकि इसका इंस्टॉलेशन थोड़ा महंगा होता है।